अभी खुला है, 3 घंटे के बाद जाम। ये तमिलनाडु का गाड़ी। सभी ड्राइवर भाइयों को जल्दी लगा है, जाम में इतनी देर खड़े रहने की वजह से फुल स्पीड में जा रहे हैं। शौकीना छोरा वह गाड़ी देखना था कुछ की गई आटा खड़ी है रे। फोन चालू कर रहा था ना आपने क्यों? रुक रहा हाँ? तुरंत लेगा। बर तक जा रहे थे, बर भी आगे जा। एक्सीडेंट तो घना ही रियो, एक्सीडेंट तो घना रही और मां तुम्हें गाड़ी उल्टा मिल रही है गाल में। मन आज मजा आई वीडियो बनाने। मरते गलती से मरते क्यों जाते गाड़ी के आगे, मार उठ आगे जाए, रुकना चाहिए इसको नहीं। बैठो रॉन्ग साइड में बढ़िया क्या है। इनको समय है ही नहीं रुकने के लिए।
अब इस बस वाले भाई साहब को देखो कहाँ डाल कर कहाँ निकाल रहा है बस को। इन उस्ताद ने देख सब लोग को जल्दी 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 जाना है, क्या करेगा। ला तू लिया ला भैया तो ले दो विमल लीजिए ला इमो एक ठंडी बोतल लीजिए पानी 10 रुपये ला। ये आ गई बकरे की गाड़ी। जाम है भैया अपने ठेठ भी अगला मोड़ तक 1.5-2 किलोमीटर लगभग। तो यहीं पे मोड़ पे यहीं पे दो मर गए, बाकी हॉस्पिटल लेके गए 2 के। और छोटी गाड़ी वाला नहीं उसने ठोक दिया भाई। हाँ भाई ये देखो गुजरात की गाड़ी। ये लगी है सारी पुलिस ट्रैफिक को क्लियर करने के लिए। और ये हमारे पीछे पीछे आ रहे हैं उस्ताद। ओहो